हेलो फ्रेंड्स, आज बात करेंगे। टॉपिक है बंदरगाह फ्रेंड्स, यानी कि पोर्ट। इस टॉपिक से रिलेटेड फ्रेंड्स एसएससी एमटीएस रेलवे में एक दो क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए फ्रेंड्स इसकी हम दोबारा से एक टॉपिक वाइज इसको समझेंगे। तो फ्रेंड्स अपने पास बंदरगाह की बात करें, भारत के अंदर 13 बड़े व 148 छोटे बंदरगाह हैं। फ्रेंड्स भारत में 13 तो बड़े बंदरगाह हैं और 148 छोटे बंदरगाह हैं। तो फ्रेंड्स वो कभी भी क्वेश्चन पूछेगा तो इधर 13 बड़े बंदरगाह से ही पूछेगा, छोटे बंदरगाह से कभी भी वो क्वेश्चन नहीं पूछता है। तो फ्रेंड्स बड़े बंदरगाह के लिए एक अपनी ट्रिक बनाई हुई है, उसको आपके साथ डिस्कस करते हैं फ्रेंड्स। ये ट्रिक है फ्रेंड्स, मैं और तू मामा को पार्क बेचकर जाते हैं। फ्रेंड्स ये अपनी ट्रिक है, मैं और तू मामा को पार्क बेचकर जाते हैं। इसमें ही फ्रेंड्स सारे अपने पोर्ट हैं इसी के अंदर हो जाएंगे। मैं फ्रेंड्स इनको एक एक बताता हूं। मैं से मतलब है फ्रेंड्स मुंबई, और का यहाँ कोई रोल नहीं है। तू से मतलब है फ्रेंड्स तूतीकोरिन। इधर माँ से इसका मतलब है फ्रेंड्स मरमगोवा, और अगली माह इसका मतलब है फ्रेंड्स मंगलोर। इसके अलावा फ्रेंड्स का से कोलकाता, पा से पारादीप, और इसका से फ्रेंड्स कोच्चि। बा से विशाखापट्टनम, और चा से फ्रेंड्स चेन्नई। का से कांडला, रा से कुछ है नहीं है फ्रेंड्स, जा से जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह। फ्रेंड्स इधर और ता का मतलब कुछ है ही नहीं है, यहाँ से ये एक ही मात्रा है, ये एक, इसका मतलब है फ्रेंड्स एन्नौर। तो फ्रेंड्स इनके अलावा एक और लास्ट बचता है पोर्ट ब्लेयर, जो अंडमान निकोबार द्वीप में स्थित है। तो फ्रेंड्स अपने पास ये टोटल 13 बड़े बंदरगाह हैं, मुंबई, तूतीकोरिन, विशाखापट्टनम, मारमगोवा, मंगलोर, पोर्ट ब्लेयर, चेन्नई, कांडला, जवाहरलाल नेहरू, एन्नौर, कोच्चि, पारादीप, कोलकाता। और फ्रेंड्स ये सारे बड़े बंदरगाह हैं, इनको मैंने एक ट्रिक में आपके लिए बताया है, मैं और तू मामा को पार्क बेचकर जाते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स बात करेंगे इनकी थोड़ी इनमें क्या क्या कुछ खास है, तो उसके बारे में बात करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे फर्स्ट में मुंबई के बारे में बात करते हैं। मुंबई एक फ्रेंड्स प्राकृतिक बंदरगाह है, प्राकृतिक बंदरगाह है, और फ्रेंड्स ये सबसे बड़ा बंदरगाह भी है। प्राकृतिक बंदरगाह होने के साथ साथ सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह है फ्रेंड्स। और इसके पास ही ये जो अभी बताया फ्रेंड्स मैंने, जवाहरलाल नेहरू या फिर इसका दूसरा नाम है नेओवा सावा, ये भी फ्रेंड्स इसके पास में, ये मुंबई बंदरगाह के पास में। तो फ्रेंड्स ये दोनों महाराष्ट्र में स्थित हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ से क्वेश्चन आएगा तो या तो ये आ सकता है कि न्यासावा का दूसरा नाम क्या है, तो जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह इसका चेंज किया गया है, या फिर ये पूछ सकता है कि जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह
किस बंदरगाह का नाम चेंज किया है, तो ये इसका चेंज किया है, न्योवासावा का। इसके अलावा ये भी पूछ सकता है फ्रेंड्स कि मुंबई कैसा बंदरगाह है, प्राकृतिक है, ज्वारीय है या कृत्रिम है। तो फ्रेंड्स मुंबई अपना प्राकृतिक बंदरगाह है। इसके अलावा बात करते हैं फ्रेंड्स कोलकाता। कोलकाता पोर्ट फ्रेंड्स ये एकमात्र ज्वारीय पोर्ट है, भारत के अंदर एकमात्र ज्वारीय पोर्ट है और एकमात्र नदी पोर्ट भी है फ्रेंड्स ये, और ये हुगली नदी पर स्थित है। कौन सी नदी फ्रेंड्स? हुगली नदी पर स्थित है। और फ्रेंड्स कोलकाता आप सभी को पता ही है पश्चिमी बंगाल में है। कोलकाता फ्रेंड्स ज्वारीय बंदरगाह है, एकमात्र नदी पोर्ट है, हुगली नदी पर बना हुआ है और ये पश्चिम बंगाल में स्थित है। ये पोर्ट हल्दिया से इलाहाबाद, जो कि भारत का सबसे बड़ा NW1 सबसे बड़ा या सबसे लंबा राष्ट्रीय जलमार्ग है, उसके बीच में स्थित है फ्रेंड्स ये। इसके अलावा फ्रेंड्स आगे बात करें कोलकाता, इसके अलावा फ्रेंड्स ये है चेन्नई। ये चेन्नई बंदरगाह, ये फ्रेंड्स चेन्नई बंदरगाह है, ये एक कृत्रिम बंदरगाह है। कृत्रिम मतलब फ्रेंड्स बनाया गया बंदरगाह, इसको विकसित किया गया था। और दूसरी बात फ्रेंड्स इसमें दीवार बनी हुई है, यानी कि समुद्र के अंदर दीवार बनाई हुई है फ्रेंड्स इस बंदरगाह के अंदर, वो है फ्रेंड्स चेन्नई बंदरगाह के अंदर। तो फ्रेंड्स ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भारत के किस बंदरगाह के अंदर एक दीवार बनी हुई है, तो वो है फ्रेंड्स चेन्नई बंदरगाह। हमेशा इसको ध्यान रखें फ्रेंड्स। और इसके अलावा पूछ सकता है फ्रेंड्स एक जो नवनिर्मित है कि नवनिर्मित बंदरगाह कौन सा है, तो फ्रेंड्स अपने अभी बड़े बंदरगाहों में ये एन्नौर है, जो अभी नवनिर्मित बंदरगाह है फ्रेंड्स ये एन्नौर। और इसकी खासियत ये है कि ये पूर्णतः कंप्यूटराइज्ड है, तो फ्रेंड्स ये बंदरगाह एन्नौर पूर्णतः कंप्यूटराइज्ड बंदरगाह है फ्रेंड्स, इस बात का ध्यान रखें। ये भी पूछा जा सकता है कि नवनिर्मित या फिर पूर्णतः कंप्यूटरीकृत या कंप्यूटराइज्ड बंदरगाह कौन सा है, तो वो है फ्रेंड्स एन्नौर। फ्रेंड्स कांडाला ये गुजरात में है फ्रेंड्स, अभी SSC MTS वाले एग्जाम में आया था, ये आया था शायद 9 तारीख के एग्जाम में आया था फ्रेंड्स। तो ये भी डायरेक्ट जगह भी पूछ सकता है कि कौन सा बंदरगाह किस स्टेट में स्थित है। इसके बाद फ्रेंड्स अपना एक छोटा बंदरगाह है दाहेज, ये फ्रेंड्स गुजरात में है। इसकी बात फ्रेंड्स हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये रसायन बंदरगाह के नाम से जाना जाता है, या फिर फ्रेंड्स इसको केमिकल बंदरगाह भी कह सकते हैं, केमिकल पोर्ट। ये गुजरात में है, छोटा बंदरगाह है, इस पे ज्यादातर रसायनों का आदान प्रदान होता है, इसलिए इसको रसायन बंदरगाह या केमिकल पोर्ट्री कहते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स पारादीप है, पारादीप ये है फ्रेंड्स उड़ीसा में। यहां से लोहे को जापान के लिए भेजा जाता है फ्रेंड्स, लोहे के जो अपने यहाँ से लोहा जापान के लिए भेजा जाता है, वो पारादीप बंदरगाह से ही भेजा जाता है फ्रेंड्स। इस चीज का ध्यान रखें कि लोहे को किस बंदरगाह के द्वारा बाहर भेजा जाता है, तो ये पारादीप के द्वारा भेजा जाता है फ्रेंड्स। अभी एक उपनाम है, एक सैंटोस बंदरगाह है फ्रेंड्स, सैंटोस बंदरगाह, सैंटोस पोर्ट,
ये फ्रेंड्स ब्राजील में है। इसका बस इसलिए जिक्र किया है फ्रेंड्स कि ये ब्राजील में है। इसका एक उपनाम है, इसको कॉफी बंदरगाह भी कहा जाता है। कॉफी बंदरगाह कहा जाता है इसको। कॉफी बंदरगाह इसलिए कहा जाता है, यहाँ से कॉफी का सबसे ज्यादा आदान प्रदान किया जाता है फ्रेंड्स। इसके अलावा फ्रेंड्स भारत का सबसे छोटा बंदरगाह, सबसे छोटा बंदरगाह है फ्रेंड्स तूतीकोरिन। ये है फ्रेंड्स तमिलनाडु में है, तमिलनाडु। इसके अलावा फ्रेंड्स विशाखापत्तनम है। विशाखापत्तनम पोर्ट, ये भी फ्रेंड्स तमिलनाडु में ही है। और ये भारत का सबसे गहरा बंदरगाह है। ये फ्रेंड्स विशाखापत्तनम बंदरगाह तमिलनाडु में स्थित है, भारत का सबसे गहरा बंदरगाह है। और यहाँ शिपयार्ड भी है। शिपयार्ड मतलब फ्रेंड्स जहाजों के लिए खड़ी करने का स्थान, रिपेयरिंग वगैरह होती है, उसे शिपयार्ड बोलते हैं। तो फ्रेंड्स विशाखापत्तनम बंदरगाह ऐसा है जो सबसे गहरा है और यहाँ पर शिपयार्ड भी स्थित है। तो इससे इस प्रकार फ्रेंड्स अपना ये बंदरगाह वाले जो भी टॉपिक हैं, सारे बंदरगाहों को मैंने क्लियर करवाने की कोशिश की है जो भी अपने पास थे। अब इसके बाद बचा है ये मारम गोवा। इसकी कोई खास बात है नहीं है, बस ये गोवा में स्थित है। तो फ्रेंड्स इस सारे जो भी पोर्ट थे मैंने ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी तरह क्लियर करने की कोशिश की है। और फ्रेंड्स अगर कोई भी कमी रह गई हो तो उसे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं। और फ्रेंड्स वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।